पहले आपका स्वागत है यहाँ पे। छतनारा की तरफ से पोएट्स वॉक आयोजित हो रही है, 13वीं पोएट्स वॉक है। और ठंड के टाइम पे इतनी सुबह सुबह आप सबके आने के लिए, आज तो बच्चे भी आए हैं यार, तो उसके लिए आप सबका शुक्रिया। तो एक बार अपने लिए ताली बजाएं। पोएट्स वॉक एक्चुअली मैं मतलब जब ये नई नई स्टार्ट भी हुई थी तब भी मेरे मन में ये था, और अभी मैं एकदम पढ़ रही थी, कल रात को भी पढ़ रही थी, एकदम से मन में आया कि कहीं ना कहीं मेरा बचपन से बड़े सपना था जब से मैंने देखी थी डेड पोएट सोसाइटी कि मेरी भी एक ऐसी सोसाइटी हो, और फाइनली वो पूरी हो गई। तो यार उस चीज़ के लिए भी तालियां। हम लोग कहीं ना कहीं डेड पोएट सोसाइटी का एक वर्जन जी रहे हैं। अधिकांशतः लोग तो जानते हैं, जो नहीं जानते, मेरा नाम अभय शुक्ला है। मैं फ़िलहाल दिल्ली विश्वविद्यालय से DU से ग्रेजुएशन कर रहा हूँ, फाइनल ईयर चल रहा है मेरा। चूँकि आज हमारे बड़े भाई निशांत भैया का जन्मदिन है, तो सारी गज़लें, सारे शेर आपकी नज़र आप सुने। मतलब समाअत फरमाएं कि तेरा होना भी उदासी का सबब होता है, तेरा होना भी उदासी का सबब होता है, तू मेरे पास भी होता है तो कब होता है। तेरा होना भी उदासी का सबब होता है, तू मेरे पास भी होता है तो कब होता है। तू मेरी बात तो समझा नहीं, क्या समझेगा। तू मेरी बात तो समझा नहीं, क्या समझेगा कि खामोशी को समझने का भी ढब होता है। तू मेरी बात तो समझा नहीं, क्या समझेगा कि खामोशी को समझने का भी ढब होता है। ये तेरी बात जो सुनता हूँ मैं घंटे भर से, ये तेरी बात जो सुनता हूँ मैं घंटे भर से, देखता हूँ कि मेरा जिक्र यहाँ कब होता है। ये तेरी बात जो सुनता हूँ मैं घंटे भर से, देखता हूँ कि मेरा जिक्र यहाँ कब होता है। गर बताना है मुझे, अक्सर होता है ना, आपको बता के साबित करना पड़ता है। और ये शेर के गर बताना है मुझे कि मैं तुम्हारा हूँ, तो गर बताना है मुझे कि मैं तुम्हारा हूँ, तो फिर बताने से किसी का कोई कब होता है। क्या बात है, क्या बात है। मुझे कि मैं तुम्हारा हूँ, तो फिर बताने से किसी का कोई कब होता है। ये मोहब्बत का है दश्त, दश्त माने जंगल, ये मोहब्बत का है दश्त, आप नए हैं इसमें। ये मोहब्बत का है दश्त, आप नए हैं इसमें, जो कहीं पर नहीं होता है वो सब होता है। ये मोहब्बत का है दश्त, आप नए हैं इसमें, जो कहीं पर नहीं होता है वो सब होता है। और इश्क तो इश्क है। कई बार सिगरेट शराब पीने वाले कहते हैं कि यार हमें तो साहब सिगरेट से इश्क है, शराब से इश्क है। मेरा नज़रिया है, पिछली बार जैसे मैंने चाय पे अपना नज़रिया दिया था, जबकि मैं चाय नहीं पीता, इस बार मैं शराब और सिगरेट पे अपना नज़रिया दे रहा हूँ, जबकि मैं वो भी नहीं पीता। शेर सुने कि इश्क तो इश्क है, सिगरेट या मैं की खातिर, मैं माने शराब। इश्क तो इश्क है, सिगरेट या मैं की खातिर, नाम इस जिस्म की लर्जिश का तलब होता है। इश्क तो इश्क है, पर सिगरेट या मैं की खातिर, नाम इस जिस्म की लर्जिश का तलब होता है। तेरा होना भी उदासी का सबब होता है, तू मेरे पास भी होता है तो कब होता है। क्या बात है, क्या बात। हर सुकून, हर खुशी मैसर है, मैसर माने अवेलेबल। हर सुकून, हर खुशी मैसर है, दिल में जाने ये कौन सा डर है। कई बार सब होने के बावजूद आपके डर नहीं जाते। हर सुकून, हर खुशी मैसर है, दिल में जाने ये कौन सा डर है। और क्या चाहिए भला मुझको, बतौर ख़ास की, और क्या चाहिए भला मुझको, चार दीवार हैं मेरा सर है। क्या बात है यार। और क्या चाहिए भला मुझको, चार दीवार हैं मेरा सर है। ख्वाब टूटे हैं इससे टकरा कर, ख्वाब टूटे हैं इससे टकरा कर, ये मेरी आँख है या पत्थर है। ख्वाब टूटे हैं इससे टकरा कर, ये मेरी आँख है या पत्थर है, मेरी दुश्मन बनी रहो जाना। ये भी शेर की मेरी दुश्मन बनी रहो जाना, मेरी दीवानगी तो बदतर है। मेरी दुश्मन बनी रहो जाना, मेरी दीवानगी तो बदतर है। और ये शेर आखिर की, कई बार हम लोग जब वादे करते हैं तो एक फैक्टर को पूरी तरह नज़रअंदाज कर जाते हैं, जो कि तकदीर का, मुकद्दर का फैक्टर होता है। ये शेर आखिर के, दूर जो हंस रहा है वादों पर, दूर जो हंस रहा है वादों पर, गौर से देखिए मुकद्दर है। दूर जो हंस रहा है वादों पर, गौर से देखिए मुकद्दर है। और क्या चाहिए भला मुझको, चार दीवार हैं मेरा सर है। बहुत बढ़िया। वहशत माने पागलपन होता है,
बदहवासी भी वैसे ही लफ्ज़ है, और नाशना का मतलब जिससे जान पहचान ना हो। एक मतलब और शेर सुने कि वहशत की बदहवासी की ऐसी हवा लगी, वहशत की बदहवासी की ऐसी हवा लगी, जो आईना थी शक्ल वो नाशना लगी। वहशत की बदहवासी की ऐसी हवा लगी, जो आईना थी शक्ल वो नाशना लगी। और ये शेर कि मेरा नसीब थी वो, उसे इसका फल मिला। मेरा नसीब थी वो, उसे इसका फल मिला, उसको मेरे नसीब की हर बद्दुआ लगी। मेरा नसीब थी वो, उसे इसका फल मिला, उसको मेरे नसीब की हर बद्दुआ लगी। और एक गज़ल ये भी बड़ी पुरानी है, इसका मतलब और कुछ शेर समाप्त फरमा लें, जगह लूँगा फिर मैं, कि किसी को याद करने की, किसी को याद आने की, किसी को याद करने की, किसी को याद आने की, सही रुत आई है अब के मियाँ मातम मनाने की। किसी को याद करने की, किसी को याद आने की, सही रुत आई है अब के मियाँ मातम मनाने की। और ये शेर कि हमारी दी हुई चूड़ी हमारे गम में टूटी है। आपने कई बॉलीवुड फिल्मों में मौत के मौके पर चूड़ी टूटने का सीन देखा होगा, ये मेरा इंटरप्रिटेशन है उस सीन का। हमारी दी हुई चूड़ी हमारे गम में टूटी है, महज अब रस्म बाकी है हमारी मौत आने की। हमारी दी हुई चूड़ी हमारे गम में टूटी है, महज अब रस्म बाकी है हमारी मौत आने की। और ये शेर आखिर के हमेशा दीप के हिस्से गया है नाम जलने का। दीपक जल रहा है वाले वाक्य से मुझे बहुत तकलीफ़ रही हमेशा से। ये शेर सुने कि हमेशा दीप के हिस्से गया है नाम जलने का, मगर कोशिश हमेशा से रही बाती जलाने की। क्या बात है। हमेशा दीप के हिस्से गया है नाम जलने का, मगर कोशिश हमेशा से रही बाती जलाने की। किसी को याद करने की, किसी को याद आने की, सही रुत आई है अब के मियाँ मातम मनाने की। बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। कविता में लिखी पंक्ति से जानी जा सकती है बड़ी बड़ी बातें। बड़ी बातें होते हुए भी अक्सर रहती हैं चुप। जब तक नहीं देते आवाज़ के धनी उन्हें स्वर, तब तक मौन रहती है कविता। कविता से हमें सीखना चाहिए सुंदर विचार और बातें, मगर सबसे पहले सीखना चाहिए शब्द होने पर भी मौन रहना। क्या बात है। क्या बात है। एक आखिरी कविता, ये मतलब लड़कियां स्त्रियां ज़्यादा मतलब ऐसा रहता ना कि बोलती रहती है कंटिन्यूसली, चुप नहीं होगी। अगर दो बैठी हैं तो चल रहा है, तो चुप स्त्री के लिए लिखी है। गोवा गई। जब चुप होती है स्त्री, वो ग्रहण करती है सब जो सुनाई पड़ रहा है और जो दिखाई दे रहा है। दूर से ही देख लेती है घटना में सम्मिलित होकर, उसे होने लगते हैं भावों के आभास। एक बार तक कर भाप जाती है शब्द के पीछे का संगीत। वो पीटती है काल्पनिक ताली सामने होते नाटकीय व्यवहार पर, फिर भी बनी रहती है चुप सब खत्म हो जाने तक। जब चुप होती है स्त्री, वो ग्रहण करती है। चुप हो जाना एक तरह का रहस्य भाव है। चुप स्त्री से डरना चाहिए बोलते वक्त। बहुत सही। बहुत बढ़िया। मतलब स्त्री पुरुष जो वो होता है ना कि लिंग भेद करने लगते, उस पर से लिखी थी। सभी पुरुष तत्व और सभी स्त्री तत्व एक दूसरे के पूरक हैं। दोनों के बीच का स्तर भेद करके नहीं, बल्कि नापना चाहिए शुभ लाभ के पैमाने पे। जब एक शुभ होगा, दूसरा स्वतः लाभ हो जाएगा। हर पुरुष में होती है नारी, हर नारी में रहता है एक पुरुष। किसी भी पक्ष में नहीं किया जा सकता कोई भी लिंग भेद। दरअसल जब हम महसूस करते हैं अपनी असक्रियता, हम क्रांतिकारी हो जाते हैं और अंतर स्पष्ट करने लगते हैं नर और मादा में। हम भूल जाते हैं वाम का उल्टा दक्षिण नहीं होता। आ खड़े होते हैं आमने सामने, तोलते हैं एक दूसरे को लाभ हानि में। जबकि सभी पुरुष तत्व और सभी स्त्री तत्व एक दूसरे के पूरक हैं। दोनों के बीच का स्तर भेद करके नहीं, बल्कि नापना चाहिए शुभ लाभ के पैमाने। बहुत बढ़िया।
मेरे साथ मोहब्बत में हुई आदमी एक दफ़ा सोचेगा। मेरे साथ मोहब्बत में हुई आदमी एक दफ़ा सोचेगा। रात इस डर में गुजरी, हमें कोई देखेगा तो क्या सोचेगा। वाह यार, वाह यार। एक खूबसूरत सा रिश्ता कुछ यूँ टूट गया। एक खूबसूरत सा रिश्ता कुछ यूँ टूट गया। वो दोस्ती निभाते रही और मुझे इश्क हो गया। मुबारक ही मेरे जवां हौसले हैं, कदम उठ रहे हैं जहाँ तक सफ़र है। बहुत देर तक मैंने सोचा कि कल फिर क्या, ये मौसम का जादू तो बस रात भर है। जो दिल ही पे टूटे लहू है वो दिल का, जो आँखों में उतरे वो खून जिगर है। अच्छा, बहुत बढ़िया। जो कम हौसला है वो आए ना पीछे, जो कम हौसला है वो आए ना पीछे, मेरा साथ वो दे जो खुद बेजिगर है। क्या बात, क्या बात। यही रात भारी है अस्मा तुझ पर, ये कट जाए तो इसके आगे सहरे। क्या बात। बस तो उसी परंपरा को बोलूँगी, उसको आगे बढ़ाते हुए मैं आज खुद का नहीं सुनाऊंगी। गज़ल है, क्या कहूँ तुमसे मैं कि क्या है इश्क। क्या कहूँ तुमसे मैं कि क्या है इश्क, जान का रोग है बला है इश्क। लक्ष्य जी, क्या बात। इश्क ही इश्क है जहाँ देखो, सारे आलम में भर रहा है इश्क। वाह। इश्क है तर्जो तौर इश्क के तईं, इश्क है तर्जो तौर इश्क के तईं, कहीं बंदा कहीं खुदा है इश्क। क्या बात है। इश्क माशूक इश्क आशिक इश्क माशूक इश्क आशिक है, यानी अपना ही मुब्तला है इश्क। गर परस्तिश खुदा की साबित की, गर परस्तिश खुदा की साबित की, किसी सूरत में हो भला है इश्क। दिलकश ऐसा जहाँ है, दिलकश ऐसा कहाँ है दुश्मन जाँ, दिलकश ऐसा कहाँ है दुश्मन जाँ, मुद्दई है पर मुद्दा है इश्क। क्या बात है, क्या बात है। दिलकश ऐसा कहाँ है दुश्मन जाँ, मुद्दई है पर मुद्दा है इश्क। है हमारे भी तौर का आशिक, जिस किसी को कहीं हुआ है इश्क। कोई ख्वाहा नहीं मोहब्बत का, तू कहे जिस ए नारवा है इश्क। मीर जी जर्द होते जाते हो, मीर जी जर्द होते जाते हो, क्या कहीं तुमने भी किया है इश्क। शुक्रिया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्या बात है यार। ये अगर हाथ अगर हाथ में देना है, हाथ अगर हाथ में देना है तो पूरा दे। क्या बात है। हाथ अगर हाथ में देना है तो पूरा दे, जो साथ देना है, जो साथ देना है तो पूरा दे, जो साथ देना है तो पूरा दे। ताउम्र वफा के दस्तखत देंगे तुझे, ताउम्र वफा के दस्तखत देंगे तुझे। हमारी तासीर ही नहीं, हमारी तासीर ही नहीं कि कुछ भी आधा अधूरा दे। क्या बात है। क्या फ़र्क है जो तू भी ना मिले, क्या फ़र्क है जो तू भी ना मिले। अब तक जो मिले हैं उनसे कौन सा इत्मीनान है। सारी कविताएं हैवी होती हैं मेरी। वेट लिफ्ट करवाती हो क्या? योगा करती हूँ। सुना इरशाद। ये मैं जिफलिफ के बाद अभी पढ़ रही हूँ, तो बहुत रस्टी है पर ठीक है। I write love, and each time I write of love, I write of you. I write of your embrace, your arms painting me in warm shades of you. I write of you. I write of your kisses, your tongue pouring into me oceans and dew. I write of you. But each time I wrote of love and wrote only of you, I limited love to a person. A mortal of flesh and bones, but flesh rots away and bones crumble down. I caged my compassion, immured my empathy, locked up my love, threw its key into the gutter, and stunk of everything that's anything but love. I cannot anymore write only you. When I write love, I'm sorry. I'm sorry, me amor, but I've been cheating on you with revolution. I'll tell you all about her in the poems that are knit all day long. Revolution is a woman. Revolution is a woman with all-seeing kind eyes and arms that welcome all poor, all downtrodden. With a couple
with the old couple that bribes their grandchildren for extra sweets. But when she kisses me, the sweet syrup fades away and all I can taste is spoiled farm produce. All I can taste is rotten wheat and locked go-downs. I taste hunger in revolution's mouth. She wore red, blue, white and snatched freedom with weaponry forged into words. Words of equality, liberty, fraternity. Challenged all the kings, feuds and lords with this vision of equal society and gave it the name of romanticism. Wow. Because you see, revolution doesn't have to be harsh. And that is why we never, and I mean never, ever shout fairs. We sing him. Wow. We sing him draped in a black sari in open defiance of everyone sitting and everything that they stand for. I could only say long live the revolution, but she is already immortal. She is immortal in the poems of Plath and Pash and other countless crazy lovers before me. They say I seldom write love. I write pain and suffering, I write revolution. I say a revolutionary poem is a love poem. I write a kid who peeks at us with palms extended. As his ribs peek out of his skin to look for food and feet turned black to the degree they seem one with the road, I go home and weep. I go home and weep for the farmer's son that dropped out as education becomes costlier and lives become cheaper. We throw fits to stay above water. We flutter under this giant paperweight of a system that stops us from rising up, that stops us from speaking up. I drink the elixir of truth and resistance and wake up hungover on liberty. I feel stripped off of all happiness when I read rape and abuse and assault. I bleed ink. I ask them, how is this not love? I write revolution as a female and this love affair between us two women is a taboo. But we'd be doomed. बहुत बढ़िया. We'd be doomed if love and revolution gave a damn about taboo, so I write on. I write on, I revolt on, and I love, and I love, and I love. Wow. Brilliant. और आज बर्थडे हो गया बट सो स्वीट ऑफ एवरीवन टू मेक दिस बर्थडे स्पेशल. अदरवाइज आई पता नहीं, बड़ा अजीब सा है. मुझे न्यू ईयर, दिवाली और बर्थडे बड़े मनहूस लगते हैं. मुझे ऐसा लगता है इतनी खुशी किस बात की. ऐसा थोड़ी है कि आपका जन्मदिन है तो आज सबकी भूखें शांत हो गई, बट ठीक है. सो प्रियंका ने पढ़ा तो मुझे लगा कि मैं भी लास्ट में अपना जिफलिप वाला पढ़ देता हूँ, जस्ट सो दैट फॉर दी ओल्ड टाइम्स. बट उससे पहले मैं एक कविता, बहुत कम लोगों ने वो सुनी है, ताजी है. और मैं पिछले 1.5 साल से बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स कर रहा था अपनी कविताओं के प्रति. फिर अभय ने मुझे 3-4 महीने से टोकना चालू कर दिया कि क्या होता जा रहा है आपको. तो मुझे लगा थोड़ा सीरियस पढ़ना भी चालू करें, जो मेरा क्राफ्ट है. मैं अपनी बहुत ही डार्क इमेजरी के लिए प्यार मिलता है तो वहीं से शुरू करते हैं. पहली कविता. और होता है ना, कोई भी रिश्ता हम तोड़ते हैं तो क्या होता है कि लोग ना बड़ा शॉक्ड रिएक्ट करते हैं, बोथ पार्टीज़. कोई कैसा भी रिश्ता हो कि यार ये कैसे हो गया, उसने ये कैसे कह दिया और मुझे इतना बुरा लग रहा है. बट हर इंसान को पता होता है कि धीमे धीमे कोई रिश्ता ख़राब होने की तरफ जा रहा है. आउट ऑफ ब्लू नहीं होता कुछ. तो उस बारे में तुम सहम क्यों रहे हो? तुम सहम क्यों रहे हो? घबराए से लग रहे हो, क्या हुआ? घबराए से लग रहे हो, क्या हुआ? सांस मुश्किल से आती है. खून तुम्हारा जमते जमते चांदी हो गया है क्या? क्या बर्फ़ के हो गए हैं पूरे के पूरे तुम्हारे लंबे सुंदर नाखून? मैं नहीं समझ पा रहा हूँ तुम्हारा ये डर. मैं नहीं समझ पा रहा हूँ तुम्हारा ये डर कि अजनबी नहीं है ये ठंडक. हमने अपने प्यार को साथ में बर्बाद कर आज़ाद किया है इसे. फिर धड़कन तुम्हारी क्यों किसी निर्जन पहाड़ की तरह गूंज रही है? फिर धड़कन क्यों तुम्हारी किसी निर्जन पहाड़ की तरह गूंज रही है? क्या हुआ? लो या रूमाल लो, लो या रूमाल लो और पोंछ लो अपने आंसू. मैं तुम्हें रोता हुआ नहीं देख सकता. रूमाल को रख भी लो अपनी नाक पर. उस कोने में मेरी आधी पुरानी लाश सड़ रही है. इतना जल्दी नहीं गलता वैसे मेरा शरीर, पर तुम्हारे आंसुओं में जान नमक बहुत है. बहुत बढ़िया. नहीं, कुछ भी गलत नहीं हुआ है. डरो मत, तुम एकदम सही हो. जिस जगह हो, कितना तो सुंदर दृश्य है, देखो तो. कितना तो सुंदर दृश्य है, देखो तो. तुम्हारे ठीक बगल से जा रही है खूनी केकड़ों की एक पंक्ति.
उठाए हुए हमारे सपनों की अर्थियाँ। जो शब्द मैं तुमसे कभी कह नहीं पाया मेरे चेहरे पर फफोले बनकर निकल रहे हैं, और मैं तुमसे शिकायत कर रहा हूँ कि तुम मुझे अब प्यार से नहीं देखते। कितनी ठंडक है यहाँ, कितनी ठंडक है यहाँ। हमारे होठों में टूटती दरारें उभर आई हैं और दिल हमारे किसी कोल्ड स्टोरेज में पड़ी मछली की तरह पानी को मौत बनता देख रहे हैं। ठीक हमारे प्यार जैसे, ठीक हमारे प्यार जैसे। इतना सब कुछ तो है यहाँ, फिर क्यों घबरा रहे हो? अरे सुनो, डरो मत। हमें अभी दलीलें देनी हैं बहुत सारी, हमें अभी दलीलें देनी हैं बहुत सारी। अपना एक एक बाल नोच कर खोपड़ी में चिपके मुंह की जगह दिखानी है। पटकनी है अपने पैरों पर चट्टानें उतनी गिनती के बराबर जितनी बार हमने सोचा एक दूसरे से दूर चले जाने के बारे में। अरे डरो मत, सिर मत झटकाओ। अरे डरो मत, सिर मत झटकाओ। बर्फ़ नहीं गिर रही है ऊपर से, वो रोमांटिक मूवीज़ में होता है। बर्फ़ नहीं गिर रही है ऊपर से, वो रोमांटिक मूवीज़ में होता है। ये तो गर्दन से हमारे पास्ट के सांप लिपट रहे हैं। डरो मत। ये तो गर्दन से हमारे पास्ट के सांप लिपट रहे हैं। डरो मत। प्यार नहीं है ये, ठंडक है। और हम कोल्ड स्टोरेज के सुकून में खड़े दो प्रेमी सोचते हैं कि इस दुनिया की सबसे पहली मछली को पैदा होते ही मर जाना चाहिए। बहुत बढ़िया। छोटा कुछ ले लेते हैं, इंग्लिश में करते हैं। एक कविता अभी हुई कुछ दिनों पहले। अच्छा, कमाल की बात ये है, भोपाल ने ये भुला दिया है, बट आई स्टार्टेड एज एन इंग्लिश राइटर, देन आई केम इन भोपाल सर्कल और मैं उत्तरोत्तर हिंदी में लिखता है। खैर, ये प्यारी सी कविता है। A girl sleeps in brackets. A girl sleeps in brackets with pillows of pauses. Pauses that grow like leaves as she talks about the dreams she never had. A girl talks. A girl talks as if she were painting with hues of words upon textures of her silence. I see through her eyes the shimmering droplets. I see through her eyes the shimmering droplets, yet I wonder if I really know her. Or would I ever, as she also lives in brackets. I sometimes dreams about, and the girl doesn't know. I sometimes dream about, and the girl doesn't know, her talking to me till late to drift off into sleep once she falls into my arms and one day into my heartbeat. Wow. Wow. बोलिएगा आखिरी कविता। कविता औरतों के बारे में है और एक मर्द के पर्सपेक्टिव से। Oh, all you women. Oh, all you women, you should not be allowed to drive with your eyes full of tears, disgust, rage, and dreams. And who allowed you to dream in the first place? And who allowed you to dream in the first place? You should know that this is exactly how your life is going to be. Coping up with these stereotypes and crumbling under my male ego edge hues as Making Mountain. For my heart, you are a pretty pearl born inside an oyster, and I'll never let you leave the shell and call it protection. So you stay there obscure. Or else I'll get insecure. And you wouldn't want me to be that, right, my love? Remember your sister Fatima, who suffered an acid attack? Who loved her surma so much I had to paint her future black. Girl, you are a Shakespearean summer's day with a body gone cold like marble sheets with silhouettes of snakes that crawled over your body, treating it like a pet ground, burning your insides with contraceptives and pills of all the lovers who came to make love but ended up making war. And then I'll casually slip the importance of outer appearance in conversations, and then I'll mock you for wearing too much makeup because baby, I love watching you run freely in a hamster wheel. So that even if you are tired, the wheel never stops. But then all my comics had Batman in full body armor suit while Wonder Woman remained half naked, and it elates me. Just as the sight of the red blood trickling down her bare white thigh. Her safety can be compromised if I get to see the curvier and fuller body parts. Because even the Wonder Woman, she can't be above than the lust. My love, I'm a progressive new age Indian man, but there are thousands of my reflections outside. And that's exactly why I have always checked the length of your gown, baby, and applied maths, logic, social science, and rocket science to figure out the accurate line between too slutty and not slutty enough.
Actually, I have a measurement for everything you do. Measurement for how wide your smile should be when any other man smiles at you. Measurement of how much you can drink so you are drunk enough to not be called a prude, but you don't start dancing like a hippie. Measurement for how much emotional abuse is devotion, and the only measurement that does not count is the length of my manhood. But I have dug my teeth into your flesh and injected the venom to keep you sleepy and silent, so that when I kill your desires, crush your dreams and break your spirits in pieces, my dear, your shrieks only reach your skull I have silenced for more than 1,000 years. Baby, I don't want you to ever fall, because if you do, it's not me, but my family will not accept you. And I won't allow you to go everywhere, because the day I rewarded you with my love, I became your master. And I promise to be a good master. You will be in a cage bigger than the other cages, and I'll proudly call it freedom. And baby, I'm man enough to never raise my hand on you, because I simply don't need to. I have means like gaslighting, silent treatment, constant displeasure at your choice of friends, clothing, career, laughing, living, existing, being. And if truth strikes you, and you feel bad, dive into your inferno and inhale the fire, rub your tears into your wounds to feel alive, for you have been numb for centuries since the day you were made to sit on that burning pyre. Because I love watching you burn like the end of my cigarette, forgetting that it's the smoke that consumes me in the end. And just wait for me. I'll come home at night and kiss you with all my love, and it would burn your insides like the first gulp of whiskey. And hey, don't dare you squinch up your eyes, because I love you tonight till I have my orgasm, and you will sleep next to me with open eyes and a casket of desires. And I'll hold your hand. To not let you run and look into the mirror of erased. I have put a curtain over it too, just like I asked you to cover your face with a veil, because darling, your face is a beautiful reflection of your heart, and if someone would look at your face, it would shout out all the horror stories that you have been a part of and were written by me. The stories where you obeyed, held, lifted and bled for religion. You thought faith matters, but you were left stranded, strangled, enslaved and in tatters. The stories where you were tied with ropes of tradition and contained in cages of cultures, and were made to believe that you are impure simply because you are fertile. And the stories where I satiate my thirst for dominance by clutching your body with my rough hands, and made you scream loud enough to pipe down the voice in my own head that I am a disaster. But I am a man. And the idea of a woman who is absolutely in love with herself and doesn't need a man to make her dream come true scares me to death. But then I ask you, who allowed you to dream in the first place? Oh, wow. क्या बात है यार